यह गाय और उसका छोटा बच्चा शहर में घूम रहे थे। तभी एक हरामी बंदर गाय के बच्चे के पास आता है और तलवार से वार कर देता है, जिसके कारण गाय का बच्चा जमीन पर गिर जाता है और मर जाता है। गाय यह सब देखती है और रोने लगती है और अपने बच्चे के पास आती है, बैठकर रोने लगती है और उसे कब्रिस्तान में लेकर जाती है। एक कब्रिस्तान खनती है और अपने बच्चे को दफना देती है। गाय वहाँ पर बैठकर बहुत रोती है और बंदर को सबक सिखाने का प्लान बनाती है और फोन करके पुलिस स्टेशन पुलिस को बुलाती है। पुलिस आती है, गाय रोते हुए पुलिस को सारी बात बताती है। पुलिस वाले गाय की बात मान लेते हैं और बंदर को हथकड़ी पहनाकर जेल ले जाते हैं। ये क्या, आपने इस गाय के लिए अभी तक एक लाइक नहीं किया?